चलिए आज आपको हम बताते हैं कि अगर आपका पंखा खट खट पटर पटर खटर खटर की आवाज़ कर रहा है तो उसको हम कैसे सही करें और क्या कारण हो सकते हैं जो पंखा आपकी आवाज़ कर रहा होगा। देखिए, सबसे पहले हम आपको बता दें कि आपको दो तीन चीज़ इसमें देखने हैं। आपका ये जो बुल्ट लगा है, ये बुल्ट आपका बिल्कुल सही से कसा हुआ है। अगर आपका ये बुल्ट सही से लगा है तो ये पंखा आपका हिलेगा नहीं, इस तरीके से ज़ोर से नहीं हिलेगा तो आपका आवाज़ नहीं करेगा। दूसरी बात आप ये देखेंगे, ये आपका जो कंडेंसर का स्टैंड लगा हुआ है, ये आपका टूटा फटा तो नहीं। अगर ये आपका टूट जाएगा तो ये नीचे गिर जाता है तो इसमें रगड़ने लगता है। तीसरा, अगर आपका कैप इस तरीके से बिल्कुल नीचे लगेगा इसमें तो आपका आवाज़ करने लगता है। तो ये तीनों चीज़ आपकी इसमें सही हैं। अब इसमें क्या हुआ, इसमें रंग खेलने में पानी चला गया है तो इसमें वायरिंग ख़राब हो गई, वायरिंग जाम हो गई, वायरिंग की ग्रीस सूख गई है। तो इसको अब हम खोल कर दुकान पर ले जाएंगे, इसमें वायरिंग सही कराएंगे, आपका पंखा बिल्कुल सही हो जाएगा।